भाई भाई रोक दो ब्रेक मारो। अरे भाई मेरे को डर लग रही है चलाने में। अरे भाई गाड़ी चलाने का अलग होता है कि मतलब आप गाड़ी चला रहे हो तो चलाने वाले को डर नहीं लगता है। अब मत भगाना यार, मत भगाना, मेरे को डर लग रहा है। भगा रहे हैं फिर भी भगाने का ये ब्रेक मार दो। अरे साइड में जाओ भाई। आप घर से चला के लेके आओ पूरी? मैं चला के लाया हूँ भाई। ओ भाई साहब, भाई ये तो एक्सरसाइज है, पूरी थकान हो गई है। हाँ, अलग एक्सपीरियंस है चलाने का। क्या मजा है भाई।